How are you all? I hope that you all are fine. My name is Virda Nirali from Saraswati Group of Education, and today we are going to start with chapter explanation of chapter number 5, that is the Happy Prince. In the previous session, we have understood the vocabulary words of that chapter, right? And we have I've also told you the brief introduction of the story. Now in this session, we are going to start with a chapter explanation. But before that, you might be forgot the vocabulary. So first of all, let's have a quick recap of all the vocabulary words. Column, a tall solid stone post used to support something. Sapphire, that is a precious stones that are bright blue in color. Ruby, a precious stone that is a transparent dark red in color. Sword hilt, the handle of a sword. Swallow, a fast flying songbird with pointed wings and a tail that has two points. Weeping, shedding tears. Lead, a soft heavy gray metal. Prick, pierced or poked. Seamstress, a woman who earns her living by sewing. Fasten, fixed or held in place. Pedestal, the base or support on which a statue is kept. Messenger, someone who takes a message or a thing from one person to another. Tossing, moving from side to side or back and forth. Then leaning, move into a sloping position. Buried, placed or hidden underground. Overjoyed, very happy. Match girl, a girl who sells match in olden times. Gutter, a channel on the side of a street to carry off rain water. So these all are our vocabulary words. Now, before starting of our chapter explanation, let me tell you that who has written this chapter. So this chapter is written by Oscar Wilde, right? Now let us know something about him. So Oscar Wilde was born in the year 1854 and he died in the year 1900. Okay, was an Irish playwright. वो novelist भी था, poet भी था and essayist भी था. He is undoubtedly one of the most celebrated playwrights in English. वो एक most celebrated, वो सबका एक मान्यता, जो playwrights, जो एक play की story रहती है, वो लिखने में वो एकदम famous and he was the popular one in English. His most famous plays include, in a south, उसमें से उसके जो famous plays है, वो कौन-कौन से है? Lady Windermere's Fan, then A Woman of No Importance and The Importance of Being Honest, among others. So these are some of the famous plays which has been written by him, and there are many more plays which he has written, and one of the play which we are going to study over here. At the center of his writings was his incomparable wit, which has come to be identified as something of Wilde's speciality. वो like वो जो लिखता था उस between में उसमें एक ऐसी speciality थी, at last वो identify ऐसे हुआ कि वो एक उसकी जो एक speciality है वो और ऐसा कोई और नहीं लिख सकता. He was having such kind of a speciality in him. Okay, so this was all about Oscar Wilde, the one who has written this play. Now, as I've already given you a short and brief introduction in the previous session of the story, that this story is about a happy prince, that who is a statue, वो एक statue है, और वो statue में वहाँ पे से city में पूरे लोगों को जब वो देखता है, then he is very much being wiped because of seeing the poor person, वो poor लोगों को देख के, और then he decided to give whatever the sapphires, rubies and gold which he is having, right, is made up of, and the gold he is made of, उससे जो वो जो पूरा का पूरा sapphire और gold से जो वो बना हुआ है, वो सारे गरीब लोगों को दे देना चाहता है, and as he cannot move because he is a statue, so he is taking the help and requesting the swallow bird, right, and that bird agrees to help him. Now let us see what is happening and how everything is happening in detail in the story.
सो हियर द नरेटर, नरेटर मीन्स हु इज नरेटिंग द स्टोरी, जो वो स्टोरी बोलता है. द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्रिंस स्टूड हाई अबोव द सिटी ऑन अ टॉल कॉलम. मीन्स हियर द नरेटर इज सेइंग द जो हैप्पी प्रिंस का जो स्टैचू है वो एकदम सिटी के बीच में और वो एकदम हाइट पे, अबोव द सिटी, सिटी से भी ऊपर है, राइट. वो एकदम हाइट पे है ऑन अ टॉल कॉलम, एक पिलर पे, राइट. He was made up of thin leaves of fine gold. वो जो उसका स्टैचू है वो एकदम thin leaves, एकदम fine gold से, उसका जो pure gold से बना हुआ है. Head उसमें क्या है? Now in that statue, what are the other things apart from gold? Had two bright sapphires for eyes. उसकी जो eyes है वो sapphire से बनी हुई, means a bright blue stone से. And a large red ruby on his sword. उसका जो sword, उसने जो sword होल्ड की हुई है तो उसमें स्वॉर्ड हिल्ट में उसका जो हैंडल है उसमें एक रेड कलर का रूबी भी है. मींस रूबी इज ऑफ रेड कलर ओनली, राइट. सो डार्क रेड रूबी इज देयर, ओके. देन आफ्टरवर्ड मीनवाइल अ स्वेलो ऑन हिज वे टू इजिप्ट, मींस जो बर्ड है वो, जो स्वेलो वो इजिप्ट की तरफ जा रहा है, डिसाइडेड टू स्पेंड द नाइट इन द सिटी. एंड that swallow decided to spend that night in the city only. So he came to rest at the feet of the happy prince. और वो rest करने के लिए वो happy prince के feet के पास आता है, वहाँ पे बैठता है. So suddenly a drop fell on the swallow. तो जब वो बैठता है तो अचानक से उसके body पर एक drop गिरता है. Drop, you know that drop, बूंद पानी की, और वो सो ड्रॉप गिरता है. एंड देन अनदर एंड अनदर, उसके बाद एक के बाद एक ड्रॉप्स गिरने लगते हैं. सो ही लुक्ड अप टू सी द हैप्पी प्रिंस इन टीयर्स, और वो जब ऊपर देखता है तो वो क्या देखता है, द हैप्पी प्रिंस इज क्राइंग, टीयर्स वर रनिंग डाउन हिज गोल्डन चिक्स, उसके जो गोल्डन चिक्स में से आंसू निकल के जा रहे हैं. द हैप्पी प्रिंस इज क्राइंग. द स्वेलो वॉज फिल्ड विथ पिटी. पिटी मीन्स उस कोई भी पर्सन को देख के हमें जो दया आती है उस पर्सन पे, राइट. वी फील बैड अबाउट दैट पर्सन. सो दैट इज ऑल अबाउट पिटी, दैट इज नोन एज पिटी. सो द स्वेलो वॉज, तो स्वेलो को भी बहुत बुरा लगता है ये देख कर. सो वॉट स्वेलो इज आस्किंग दैट, हु आर यू, आप कौन हो? तो हैप्पी प्रिंस. आई एम द हैप्पी प्रिंस. सो द प्रिंस इज सेइंग दैट आई एम हैप्पी प्रिंस, मैं हैप्पी प्रिंस हूँ. स्वेलो, वाई आर यू वीपिंग देन? तो स्वेलो क्या पूछे, तो फिर तुम रो क्यों रहे हो? वाई आर यू क्राइंग, वीपिंग मीन्स शेडिंग टीयर्स, तुम्हारी आंख में से आंसू क्यों निकल रहे हैं? देन हैप्पी प्रिंस इज सेइंग, व्हेन आई वॉज अलाइव, कि जब मैं जिंदा था एंड हैड अ ह्यूमन हार्ट, एक अच्छा दिल था, आई डिड नॉट नो टीयर्स और सोरो, तो मुझे टीयर्स और सोरो ये दुख क्या है मुझे नहीं पता था. I lived in the palace and never cared to ask what lay beyond it. और जब मैं, when I was living, right, alive, मैं जब जीवित था, at that time I used to stay in the palace, मैं एक palace में रहता था, and उस समय में I never cared, मैंने कभी किसी को नहीं पूछा है कि इससे नीचे, beyond, इसके आगे भी और क्या है? What is there beyond this? A palace के बाहर की दुनिया में भी क्या हो रहा है? I never cared. मैंने ये कुछ चीजें ध्यान में ही नहीं ली थी. I was called the happy prince and happy indeed I was. और सब लोग मुझे एक happy prince बुलाते थे. And indeed I am happy. मैं happy हूँ. But now that I am no longer alive, कि अब मैं जीवित नहीं हूँ, as I am no longer alive, अब मैं जिंदा नहीं हूँ. They have set up so high and I can see all the misery of my city. क्यों ये लोगों ने मुझे इतने high पे रख दिया है कि now I can see all the things of the city, कि मैं, मेरे जो city में क्या हो रहा है वो सब मैं यहाँ ऊपर से सब कुछ देख सकता हूँ. Though my heart is made of lead, कि मेरा जो heart है वो it is made up of a stone, right? A metal, metal से बना हुआ है. Because now that prince is a statue. So it is kind of a play only. So don't think that Didi, like statue can also speak. So it is a kind of a play, okay? It is just a story. So uska jo heart hai, it is a made up of metal, lead, as I say. I cannot but weep. Main kuch nahi kar sakta,
सकता बट आई कैन वीप, मैं रो तो सकता हूँ. सो स्वेलो अपने आप को बोलता है, क्या बोलता है, वॉट इज ही नॉट सॉलिड गोल्ड, ये सॉलिड गोल्ड नहीं है. सो हैप्पी प्रिंस फार अवे इन अ पुअर हाउस, कि यहाँ पे दूर एक पुअर हाउस है, वो गरीब घर है. आई कैन सी अ वुमन सीटेड एट अ टेबल, मैं देख सकता हूँ कि एक जो वुमन है वो एक टेबल पे बैठी हुई है. हर फेस इज थिन एंड वॉन, कि उसका जो फेस है एकदम थिन और एकदम डल लग रहा है. वॉन मीन्स डल. सो एंड शी हैज रफ हैंड्स, जो उसके हाथ है वो एकदम रफ हो चुके हैं काम करके, राइट. सो ऑल प्रिक्ड बाय द नीडल, और वो जो है वो नीडल से प्रिक कर रही है, मीन्स पियर्सिंग, कुछ चीजें जो है वो प्रिक कर रही है, सील रही. एंड फॉर शी इज अ सेमस्ट्रेस, मीन्स वो सेमस्ट्रेस है, मीन्स अ वुमन हु अर्न्स हर लिविंग बाय सीइंग, वो कपड़े सिल से सिलने के बाद जो उसके पैसे मिलते वो काम कर रही है, राइट. बट इन अ बेड हर लिटिल बॉय इज लाइंग इल, बट उसके बाजू में जो उसका बच्चा है, बॉय है, वो बेड पे सो रहा है और वो बहुत ही बीमार है. इज लाइंग इल, वो बहुत ही बीमार है. ही इज आस्किंग फॉर ऑरेंजेस, वो जो बॉय है वो अपनी मम्मा से ऑरेंजेस के लिए बोलता है. आई वॉन्ट ऑरेंजेस बट इज मदर हैज नथिंग टू गिव हिम बट वाटर, पर उसकी मम्मा के पास कुछ नहीं है, क्या है, सिर्फ पानी के अलावा उसे देने के लिए, उसके बच्चे को देने के लिए कुछ नहीं है. सो ही इज क्राइंग, स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, विल यू नॉट टेक हर दिस रूबी फ्रॉम माई स्वॉडेंट. सो दैट्स वाई द प्रिंस इज क्राइंग, ये सब कुछ देखकर प्रिंस की आंखों में आंसू आ गए. एंड वो स्वेलो जो बर्ड है उसे क्या बोलता है, स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, कि क्या तुम मेरी हेल्प करोगे कि मेरे जो स्वॉर्ड हिल्ट में जो रूबी है, रेड रूबी, क्या वो जाके उसे दे दोगे. माई फीट आर फास्ट इन, कि मेरे जो पैर है वो एकदम फिक्स्ड है एक जगह पे, आई कैन नॉट मूव. सो टू दिस पेडेस्टियल एंड आई कैन नॉट मूव, आई फास्ट इन टू दिस पेडेस्टियल, कि जो वो पिलर पेडेस्टियल है उसके साथ मेरे जो फीट है, पाँव है, वो एकदम फिक्स्ड हो चुके हैं. सो दैट्स वाई आई कैन नॉट मूव, बट यू कैन मूव, तू तो यू कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. सो कैन यू गिव दिस रूबी टू दैट पर्सन, टू दैट वुमेन, सो उसकी कुछ हेल्प हो सके. सो स्वेलो इज सेइंग दैट माय फ्रेंड्स आर वेटिंग फॉर मी इन इजिप्ट, कि मेरे दोस्त मेरे इजिप्ट में वेट कर रहे हैं. आई मस्ट जॉइन देम बिफोर विंटर अराइव्स, कि विंटर शुरू हो उससे पहले मुझे वहाँ पे पहुँचना है, क्योंकि मेरे सभी दोस्त वहाँ पे मेरी वेट कर रहे हैं. ओके, सो देन आफ्टर हैप्पी प्रिंस स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, वॉन्ट यू स्टे विथ मी फॉर वन नाइट एंड बी माई मैसेंजर. तो हैप्पी प्रिंस क्या बोलते हैं कि स्वेलो, अगेन ही सेइंग दैट स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, कि क्या तुम मेरे साथ एक रात में नहीं रहोगे और मेरा एक मैसेंजर का काम नहीं करोगे. वॉन्ट यू स्टे विथ मी फॉर अ नाइट, एक रात भी नहीं, एंड बी माई मैसेंजर, कि मेरे एक मैसेंजर का काम कर दो, मेरा जो है जो थिंक है वो वहां तक पहुंचा दो. सो स्वेलो इज सेइंग इट्स वेरी कोल्ड हियर, यहाँ पे बहुत ठंड है. But I will stay with you for one night. But तुम इतना बोल रहे हो, then I will stay. मैं यहाँ पे तुम्हारे साथ रुकूंगा for a one night. Happy Prince is saying thank you, little swallow. Then after narrator, अब जो ये पूरी story narrate करता है, what that is saying, what he is saying. So the swallow picked out the great ruby from the prince's sword. अब वो जो swallow है, वो prince के sword में से जो ruby है, वो निकालता है. And flew away with it in his beak. और वो वहाँ से उड़ जाते हैं, वो अपनी बीक में, यानी कि वो उसकी चोंच है उसमें, वो रूबी रख के वहाँ से उड़ जाता है. At last he came to the poor house and looked in. वो वहाँ पे पुअर जो हाउस दिखाया था वहाँ पे पहुँचता है, वो देखता है, उस अंदर जाता है. The boy was tossing in his bed. और बॉय जो वहाँ पे है वो यहाँ ऐसे घूमता रहता है साइड टू साइड, राइट. एंड द मदर हैड फॉलन अस्लीप, और उसकी जो मम्मा है वो वहाँ पे बैठी बैठी सो चुकी है. द स्वेलो होप्ड इन, वो अंदर जाता है. एंड लेड द ग्रेट रूबी ऑन द टेबल बिसाइड द वुमन, और वो जो रूबी है वो वहाँ टेबल पे रख के चला जाता है. जो वुमन है वो सोई हुई है, उसे नहीं पता, वो धीरे से जाता है, वो टेबल पे वो रूबी रखता है और वहाँ से
चला जाता है बर्ड. देन द स्वेलो फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस. वो अगेन हैप्पी प्रिंस के पास जाता है एंड टोल्ड हिम व्हाट ही हैड डन. और उसे बता दिया कि उसने क्या किया, जो तुमने बोला था वैसे ही मैंने ये सब कुछ कर दिया. नाउ द स्वेलो, नाउ व्हाट स्वेलो इज सेइंग, इट इज स्ट्रेंज कि कुछ अजीब नहीं लग रहा है, बट आई फील क्वाइट वार्म नाउ. अब मुझे थोड़ा रिलैक्स मीन्स अब मुझे इतनी ठंड नहीं लग रही है. ऑल्दो इट इज सो कोल्ड, यहाँ पे इतनी ठंडी है पर लेकिन मुझे अभी इतनी ठंड नहीं लग रही है. इजंट इट स्ट्रेंज, ये कुछ अजीब नहीं है. सो व्हाट हैप्पी प्रिंस इज सेइंग, दैट इज बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन. ये इसलिए हो रहा है क्योंकि तुमने कुछ अच्छी चीज की, इसलिए अब तुम्हें इतनी ठंड नहीं लग रही है. सो व्हाट नाउ नरेटर इज नरेटिंग द प्ले. द नेक्स्ट नाइट, अब दूसरी नाइट, द स्वेलो वेंट टू द हैप्पी प्रिंस टू से गुड बाय. अब जो स्वेलो है वो हैप्पी प्रिंस के पास जाता है क्या कहने के लिए, गुड बाय कहने के लिए, चलो अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ. स्वेलो, आई एम जस्ट स्टार्टिंग. सो स्वेलो इज सिंग कि चलो अब मैं जा रहा हूँ, आई एम जस्ट स्टार्टिंग. हैप्पी प्रिंस, व्हाट हैप्पी प्रिंस इज सिंग, स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, विल यू नॉट स्टे विथ मी वन नाइट लॉन्गर. अगेन हैप्पी प्रिंस इज रिक्वेस्टिंग, क्या तुम मेरे साथ एक और ना रात नहीं रहोगे यहाँ पे मेरे साथ, नॉट वन नाइट लिटिल लॉन्गर. सो फार अवे अक्रॉस द सिटी आई सी अ यंग मैन, कि अब यहाँ से मुझे एक दूर सिटी में एक मैन, यंग मैन दिख रहा है, लीनिंग ओवर अ डेस्क. वो अपनी डेस्क पे एकदम स्लांट पोजिशन में एकदम लीन होके बैठा हुआ है. ओवर अ डेस्क कवर्ड विथ पेपर्स, जो उसका डेस्क है वो पूरा पेपर से एकदम कवर्ड है. एंड ही इज ट्राइंग टू फिनिश अ प्ले, वो अपना प्ले फिनिश करने के लिए बैठा हुआ है. बट ही इज टू कोल्ड एंड हंग्री टू राइट एनी मोर, वो उसे इतनी ठंड लग रही है कि वो अब नहीं लिख पा रहा है आगे क्या लिखना, वो कुछ नहीं कर पा रहा है. सो स्वेलो इज सेइंग आई विल वेट विथ यू वन नाइट लिटिल लॉन्गर. सो स्वेलो क्या बोल रहे, ओके ठीक है, ओके आई विल स्टे, अब मैं यहाँ पे तुम्हारे साथ एक और रात रह लूंगा. Shall I take him another ruby? क्या मैं यहाँ से तुम्हारा दूसरा रूबी लेके उसे दे दूँ? So happy prince is saying, alas, I have no ruby now. Oh, मेरे पास अब एक भी रूबी नहीं है. My eyes are all that I have left. अब मेरे पास ये जो तो eyes है, bright blue sapphires. अब वो ही दो चीजें हैं और उसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है. They are made of rare sapphires. ये rare sapphires है, means ये बहुत कम मिलते हैं ऐसे सफायर्स है, राइट? सफायर्स आर ब्राइट ब्लू इन कलर. सो टेक वन ऑफ देम टू हिम, इसमें से एक लेके तुम उसे दे दो. ही विल सेल इट, वो उसे बेच देगा. एंड बाय फूड एंड फायरवुड, वो उसे बेच के खाने के लिए भी कुछ ले लेगा एंड फायर, वो फायर करने के लिए थोड़े वुड्स भी ले लेगा फायरवुड के लिए. एंड फिनिश हिज प्ले, और वो अपना प्ले पूरा कर सकेगा, राइट? So till now, I hope that you have understood everything. Okay, now what is happening? Let's see next. Swallow begins to weep. वो भी रोने लगता है. Dear prince, I cannot do that. मैं ये नहीं कर सकता कि तुम्हारे जो rare sapphires, तुम्हारी आंखें हैं जो वो मैं नहीं निकाल सकता. Happy prince is saying, swallow, swallow, little swallow, do as I command you. कि मैं जो बोलता हूँ वैसा तुम करो. So now what narrator is narrating this play? So the swallow took the prince's eye. अब जो वो swallow है वो prince की आँख एक निकालता है and flew away to the young man's room. वो young man के room में वहाँ पे पहुँचता है. The young man sat with his head buried in his hand. वो अपने हाथ को ऐसे like ऐसे करके वो वहाँ पे सोया हुआ है. I did not hear the bird. वो उस bird वहाँ पे आता है, वो उससे सुनाई नहीं देता है. When the young man looked up, वो जैसे ही अपना head ऊपर करके देखता है, he found a beautiful sapphire near him. उसे वहाँ पे एक beautiful sapphire मिलता है, and was overjoyed. वो उसे देख के बहुत खुश हो जाता है, very happy, overjoyed. So the night after that, उसके बाद, the swallow flew again to the prince. और वो swallow जो है, again prince के पास जाते हैं, और क्या बोलता है? Swallow is saying, I have come to bid goodbye. अब मैं यहाँ पे तुम्हें goodbye बोलने के लिए आया हूँ, prince. So happy prince is saying, swallow, swallow, little swallow, will you not stay with me one longer night? Again, the prince is saying, ki tu mere saath ek saal raat nahi rahega yahan pe.
So the swallow is saying it is winter and the chill will soon be here. कि ये विंटर है एंड यहाँ पे और भी ठंड बढ़ जाएगी. सो डियर प्रिंस आई मस्ट लीव यू बट आई विल नेवर फॉरगेट यू. कि मुझे यहाँ से जाना होगा पर मैं तुम्हें कभी भी नहीं भूलूंगा. आई विल नेवर फॉरगेट यू. हैप्पी प्रिंस व्हाट ही सेइंग इन द स्क्वायर बिलो देयर इज अ लिटिल मैच गर्ल. कि वहाँ पे स्क्वायर बिलो नीचे एक लिटिल मैच गर्ल है. She has let her matches fall in the gutter. उसने अपने सारे जो matches हैं वो उसके gutter में चले गए and they are all spoiled. अब वो पूरे के पूरे spoiled हो गए हैं. She must take some money home. उसे घर कुछ पैसे तो ले जाने पड़ेंगे क्योंकि वो बेचने के लिए निकली थी और सारे matches जो है वो gutter में चले गए and everything is spoiled now. So घर पे कुछ पैसे तो लेके जाने पड़ेंगे and she is crying. So take my another eye. तू मेरी दूसरी जो आईज है वो लेके एंड गिव इट टू हर. सो स्वेलो इज सेइंग आई विल स्टे विथ यू वन नाइट लॉन्गर. मैं तुम्हारे साथ एक रात रहूंगा बट आई कैन नॉट टेक योर आई. मैं तुम्हारी दूसरी आंख अब नहीं निकाल सकता. यू वॉन्ट बी एबल टू सी देन. फिर उसके बाद तुम कुछ नहीं देख सकोगे. सो हैप्पी प्रिंस इज सेइंग स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो डू एज आई कमांड यू. कि मैं जैसा बोलता हूँ वैसे तुम करो. सो नरेटर सो द स्वेलो टूक द प्रिंस अदर आई. Again, Swallow is taking another eye of the prince and flew down to the magical wall. Again, नीचे वो magical के पास जाता है. And he placed the jewel in the palm. वो उस girl के हाथ में वो जो sapphire है वो उसे रख देता है. And made her happy at once. और वो देख के वो बहुत खुश हो जाती है girl. So now narrator. Then the Swallow went back to the prince. Again, जो Swallow है वो prince के पास जाता है. And Swallow What the swallow is saying, you are blind now. वो प्रिंस को बोलता है कि अब तुम ब्लाइंड हो. So I will stay with you always. कि इसलिए मैं हमेशा अब तुम्हारे साथ रहूंगा. So happy prince is saying, no little swallow, you must go away to Egypt. नहीं, अब तुम्हें यहाँ पे रुकने की जरूरत नहीं है. Now you can move to the Egypt. अब तुम इजिप्ट के लिए जा सकते हो. So the swallow is saying, I will stay with you always. कि मैं अब तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूंगा. एंड नाउ व्हाट द नरेटर इज नरेटिंग एट लास्ट. एंड सो द स्वेलो स्लेप्ट एट द प्रिंस फीट. अब वो प्रिंस के पैरों में वहां पे सो जाता है. ऑल द नेक्स्ट डे ही सैट ऑन द प्रिंस शोल्डर. अब वो प्रिंस के यहाँ पे शोल्डर पे बैठता है. एंड टोल्ड हिम स्टोरीज व्हाट ही हैड सीन इन स्ट्रेंज लैंड्स. और वो पूरे यहाँ पे लैंड में सिटी में जो भी होता है वो उसे स्टोरी सुनाता रहता है. सो दिस इज ऑल अबाउट हैप्पी प्रिंस. आई होप दैट यू हैव अंडरस्टैंड द स्टोरी वेरी वेल. एंड नाउ वील रिकॉल द स्टोरी विद द हेल्प ऑफ द वीडियो. लॉन्ग अगो द स्टैच्यू ऑफ द हैप्पी प्रिंस स्टूड हाई अबव द सिटी. ही वाज मेड ऑफ थिन लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड, हैड टू ब्राइट सैफायर्स फॉर आईज, एंड अ लार्ज रेड रूबी ऑन अ स्वॉर्ड हिल्ट. A swallow on his way to Egypt decided to spend the night in the city. He came to rest at the feet of the happy prince. Suddenly, a few drops of water fell on the swallow. He looked up to see the happy prince in tears and started talking to him. When the sparrow asked why he was crying, the prince told that the misery in the city made him sad. He could see a poor house where a woman was stitching while her ill son lay on the bed. The boy was asking for oranges, but his mother had nothing to give him but water. The boy kept crying, and the helpless mother could do nothing but weep. The prince then asked for the bird's help to help out the family in their sorrow. The swallow agreed to help the prince, and taking out the ruby from his sword hilt, flew to the house of the poor mother. The boy was tossing in bed with fever, and his mother had fallen asleep. The little swallow hopped in the room and put the ruby on the table beside the woman. After that, it flew back to the happy prince and told him what he had done. The next day, the swallow came to say goodbye to the prince. The prince requested him to stay one more night and help a young man who is in misery. He asked the swallow to take the sapphire from his eye and give it to the young man so that he could buy food and firewood for himself and finish his work. The swallow began to cry and refused to do this to the prince, but the prince made him follow his command. The next day,
the prince noticed a little match girl who had dropped all her matches in the gutter. She must take some money home, and since all her matches had fallen down in the gutter, she started crying. The prince then requested the swallow to stay for one more day with him and help the little girl. He commanded the swallow to take the other sapphire out and give it to the girl. The swallow initially refused to do so, but the prince ordered him and she followed. The swallow now came back and decided to stay with the prince, as he could not see any more. The swallow slept at the prince's feet and during day told him stories of strange lands. Okay, so I hope that you have seen the video and you have recalled the story well. Okay, and now with this, I'll send you the worksheet which you are supposed to solve it in your book. And apart from that, as a part of revision, okay, I'm going to give you some of the questions in the description section. Now, in the description section, may I give you some of the questions? If you know the answer, then give your answer in the comment section. अगर आपको answer पता है, तो आपको comment section में आपको वो answer comment करना है, okay? And I will say whether the answer is right or not, okay? So, still if you have any doubt, then re-watch the video को फिर से देखो, and then answer your questions and clear your doubts, okay? So till then, bye bye, thank you, take good care of yourself.